से ना किसी के बारे में कुछ बुरा सुना ही नहीं है। मैं बहुत बुरा बोलता हूँ, मैं लोगों के बारे में बुरा बोलता हूँ। विक्रम जी कभी किसी के बारे में बुरा नहीं बोलते थे। उन्होंने सीनियर सिटीजन्स और एक्ट्रेस के लिए अपनी एक जमीन डोनेट की है। मतलब मन मुटाव मैल बहुत ऊपर थे उनसे, बहुत ऊपर थे। अच्छे एक्टर थे या नहीं थे ये कोई डिनाई नहीं कर सकता। नेशनल अवार्ड, ही शुड हैव बीन अवार्डेड बाय द पद्म भूषण लॉन्ग बैक, जिसमें आप लोग सब अग्री करेंगे। एक छोटा बच्चा विक्रम गोखले, बहुत छोटा बच्चा, 20 दिसंबर अभी हम लोग नेपाल जाने वाले थे ICCR इंडियन काउंसिल ऑफ कल्चरल रिलेशंस के, इंडिया और नेपाल का कैसे मीडिया और एंटरटेनमेंट को लेके हम कुछ एक कुछ करें। हमारे ऑडिटर हैं संतोष केलकर और बागुल साहब, और हमारी जनरल मैनेजर हुदा ने बोला कि विक्रम जी के यहाँ तो पहुँच गए लोग। मैंने कहा काका तुमची तबीयत बरी नहीं है, तुम्ही कसं जाणार? मी येणार, इट्स व्हेरी सॅड, आय एम कम। थँक्यू दिलीप सर। नाउ अ मॅन ॲट हिज एज विथ ऑल हिज कॉम्प्लिकेशन्स, हाऊ डज अ मॅन बिहेव लाईक दिस? या हॅज टू बी स्पेशल, राईट? People are not made like this. Yeah. Real people are not made like this. I remember his briefcase coming. Didn't have a bad word for anybody. Vikramji, ye problem hai, ye actors ka ye issue hai. ठीक है? फटाफट speaker पे फोन ऑन किया, उद्धव ठाकरे को फोन लगा लिया, देवेंद्र फडणवीस को फोन लगा दिया, राज ठाकरे को फोन लगा लिया। कोई एजेंडा नहीं था भाई उनका, कोई एजेंडा नहीं था। एक्चुअली आई एम द रॉन्ग पर्सन टू बी टॉकिंग अबाउट विक्रम जी, बिकॉज आई डिडंट नो हिम। आई मेट हिम बिकॉज ऑफ रुशाली। आई डन अ my first ever play, which was an adaptation in English of Pu L Deshpande's Tu Jaye Tu Japashi, and Rushali was acting in that. And during the rehearsals I met Vikram for the first time, and I said it last time that when I met him that was the most depressing day for me, because since my childhood my mother and my aunts told me I was a very good looking child and I'll grow up to be a handsome man. And I sincerely believed that all my life. And then one day I suddenly meet Vikram and I realize what real handsome is, and that my mother was lying to me all along. So that was my first meeting with Vikram. Then I kept meeting him because Rushali was in most of my plays that I was doing, and Vikram used to come for rehearsals, and he would always come backstage, and whether it was true or not, he would always say it was a good play, very well acted, well directed. And that made me feel good because he was a phenomenal actor. And then after we stopped doing these plays, I lost touch with him again. And then he became the brand ambassador of Doordarshan, Sahyadri. And again we started meeting there, many meetings, because Mukesh Sharma ji used to call us for every function. And I still remember one day I went with my mother for the function, and Vikram was getting down, and I introduced him to my mother, and he bent down and touched my mother's feet. And my mother couldn't get over that for days on end. Everybody that she met, she said, you know, I met Vikram Gokhale and he actually bent down and touched my feet. What a fantastic human being. And I think that's what Vikram was, that instinctively he knew how to respect a person and how to make that person feel good. And we kept meeting at Doordarshan functions. Then he did a fantastic program called Dusri Bazu, which was an interview program. And he interviewed people, different people from different fields,
about things that people didn't know about them. And one of the programs, he had called me, and that day I realized that besides being a great actor, he was a fantastic interviewer. Because being a great actor is one thing, interviewing is a completely different art. Not many people know how to interview well, how to just ask a few questions and guide the person you're interviewing. Most people make a mistake about that. And Vikram did that so effortlessly. I was genuinely impressed that this is a man who's such a brilliant actor and he's such a brilliant interviewer. And then I kept on meeting him for different reasons, and he had this fantastic idea to make a film. And he said, Bharat, I have an idea. I'm going to write that, I'm going to direct that, and I'm going to act in that. It's in Marathi, and I want you to do the English version of that and even act in that with me. Now, writing in English of that version wasn't a problem for me. I could have done that, but I wasn't going to act with him because I had no intentions of sharing screen space with Vikram, because then my limitation in actor would have been sort of more pronounced. So I wasn't going to act in it, but I said, I'll write it and give it to you. And that somehow, it didn't happen. The last thing I remember about Vikram was a sort of a funny story, because he was like a very disciplined, like an army guy, besides his acting. And I always tell people this story of two of my friends, very close friends. One is Jackie Shroff and one is Vikram. Now, Jackie is one extreme. I remember I had gone for lunch with him once at the Racecourse restaurant, and when the AD came there and said, will you, with her daughter was with her, and she said, can you ask Jackie Saab, selfie denge kya mujhe? I said, I'll ask him. I said, Jackie, she wants a selfie. And Jackie arranges a selfie. He would tell her, bhidu idhar aa, aisa mat dekh, ko light ke paas dekh, tera chehre pe light aana mangta hai. Mere paas, so he arranges that. The other extreme was this Vikram, who was a strict, he was like an army guy. I was shooting for a web series in Pune, and he heard that I was in Pune, and he called me up and said, if you are free, I'll drop in and we'll have a chat. So he dropped in. At lunchtime, we were sitting and chatting, and one young guy was passing by. And he saw me and said, sir, can I take a selfie with you? And I said, yeah. He took a selfie. And suddenly he saw Vikram Gokhale. He said, Vikram Gokhale, selfie detil ka mala? I said, ask him. So he said, hesitantly, he said, sir, ek selfie milel ka? So Vikram looked at him sternly and said, ikade ye, khandyavar hat thevnar nahi. Tu maja khandyavar hat nahi thevaychas. Asa boat nahi karaychas. असं नाही करायचंस. सळ उभा राहशील का असं आणि सेल्फी घेशील का? तर पुअर गाय सेड येस सर, अँड ही स्टूड ॲट अटेन्शन लाईक अ सोल्जर नेक्स्ट टू विक्रम अँड टूक अ सेल्फी. बट दॅट्स वॉट विक्रम वॉज. आय हॅड टू गेट भरतजी बिकॉज आय मेड दी एन्टायर ॲटमॉस्फिअर स्लाइटली व्हेरी सिरियस. स्मॉल व्हिडिओ विथ अ स्मॉल ट्रिब्यूट. नन ऑफ अस हॅव enough respect or enough of valor or enough of courage to envisage his body of work. I remember this. We were in, an auditorium, we were in Fun Republic, and Shabana ji, who nobody knows an introduction, and Vikram ji had come in, and Shabana ji was sitting there, and Shabana ji said, Vikram, when are we working together? For me, it was a very surreal moment. Do you remember, Shabana ji? A very surreal moment. I mean, do badshah ek dusre se baat karenge, hum ek dusre ke sath kab kaam karenge saath mein? Hum to bahut tuch prani hai, hai na? Haan? Shabana azmi, jo ke a goddess hai performance ko, Vikram Gokhale, वो दूसरे को कब काम कर रहे हैं? तो विक्रम जी बोलते हैं कि शमाना जब तू बोल, है ना? I remember this conversation. You're doing that thing on the Living on the Edge, that documentary. That moment is, I don't think it's going to happen. So it's a small tribute video. Please watch it, and then after that, I'd request Shivana ji to come and say a couple of words on Vikram ji. Bharatiya Film, Television,
और थिएटर उद्योग में सहायक भूमिका निभाने वाले अभिनेताओं और अभिनेत्रियों के योगदान को कभी भुलाया नहीं जा सकता। आज हम सब ऐसे ही एक महान अभिनेता हमारे अपने स्वर्गीय श्री विक्रम गोखले जी को याद करने के लिए यहां मौजूद हैं। स्वर्गीय विक्रम गोखले 2017 से 2022 तक सिंटा के अध्यक्ष रहे। विक्रम गोखले ने सहायक कलाकार की भूमिकाओं के साथ साथ मराठी और गुजराती फिल्मों में दशकों तक मुख्य भूमिकाएं निभाई, जिन्हें वीजी या विक्रम काका के नाम से जाना जाता था। भारतीय रंगमंच और फिल्म उद्योग से विक्रम जी का नाता युगों पुराना है। उनकी परदादी दुर्गाबाई कामत भारतीय फिल्म की पहली महिला अभिनेत्री थीं और उनकी दादी कमलाबाई गोखले, तब कमलाबाई कामत, पहली महिला बाल कलाकार थीं। यह वो समय था जब महिलाओं को अभिनेत्री बनने की अनुमति घर से नहीं मिलती थी और इसके बजाय पुरुष अभिनेता ही महिला वेशभूषा और श्रृंगार करके महिला पात्रों का प्रदर्शन करते थे। विक्रम जी के पिता श्री चंद्रकांत गोखले मराठी रंगमंच और फिल्मों के लोकप्रिय अभिनेता थे, इसलिए अभिनय विक्रम जी की रगों में खून के साथ दौड़ता था। वस्तुतः वे अपने आप में एक संस्था थे। उनके चाचा एक प्रसिद्ध तबला वादक थे जिन्होंने कई वर्षों तक प्रभात थिएटर के लिए काम किया। तो यहाँ मेरे प्यारे दोस्तों, आपके सामने पूरा परिवार है जिन्होंने भारतीय संगीत, रंगमंच, फिल्मों एवं टेलीविजन उद्योग में बहुत बड़ा योगदान दिया है। अपने कॉलेज के दिनों में विक्रम जी भारतीय सशस्त्र बलों में शामिल होने के इच्छुक थे और अपने सपने को पूरा करने के लिए उन्होंने वर्ष 1963 में शॉर्ट सर्विस कमीशन की परीक्षा पास की, लेकिन पारिवारिक जिम्मेदारियों के कारण उन्हें कॉर्पोरेट कंपनी में बतौर क्लर्क नौकरी करने के लिए मजबूर होना पड़ा। उनकी कॉर्पोरेट नौकरी के बारे में भी एक दिलचस्प कहानी है। क्लर्क के रूप में उनका वेतन 135 रुपए प्रति माह था, लेकिन केवल 7 ही दिनों के भीतर उन्होंने अपनी कॉर्पोरेट नौकरी को अलविदा कह दिया। दिलचस्प बात यह है कि जिस दिन उन्होंने अपनी नौकरी छोड़ी, उसी दिन उनके पिता के अच्छे दोस्त जो मराठी थिएटर के बहुत लोकप्रिय नाम थे, श्री बालकृष्ण कोल्हाटकर जी विक्रम जी के घर आए हुए थे। और जब उन्होंने विक्रम जी को देखा तो उन्होंने विक्रम जी के पिता से पूछा, क्या विक्रम ड्रामा में काम करेंगे? विक्रम जी के लिए नियति की अलग योजना थी, उनका अभिनेता बनना तय था। उन्होंने ड्रामा कंपनी ज्वाइन कर ली और यहीं से एक अभिनेता के रूप में विक्रम जी की यात्रा शुरू हुई। 1971 में विक्रम जी ने मराठी फिल्म माय माउली से डेब्यू किया। एक अभिनेता के तौर पर विक्रम जी का अमिताभ बच्चन जी से एक बहुत ही अनोखा रिश्ता रहा। विक्रम जी की पहली हिंदी फिल्म वर्ष 1971 में परवाना थी, जिसमें उन्होंने एक पुलिस इंस्पेक्टर की भूमिका निभाई थी और बच्चन जी ने नकारात्मक भूमिका निभाई थी। संयोग से 49 साल के बाद साल 2020 में अमिताभ बच्चन जी ने विक्रम जी के साथ ही एक मराठी फिल्म में डेब्यू किया और उस फिल्म का नाम था एबी आणि सीडी। उनकी बेहतरीन हिंदी फिल्मों में संजीव कुमार जी के साथ ये है जिंदगी, अमिताभ बच्चन जी के साथ अग्निपथ, अन्य महत्वपूर्ण फिल्में हैं विक्रम वेताल, सलीम लंगड़े पे मत रो, थोड़ा सा रूमानी हो जाएं, हम दिल दे चुके सनम, खुदा गवाह, भूल भुलैया, और मिशन मंगल। मराठी फिल्मों में उनके उल्लेखनीय काम में नट सम्राट, अनुमति,
आघात, साचे दोन दक्षिण, वजीर, एबी आणि सीडी जैसे कुछ नाम शामिल हैं। साल 2020 में विक्रम जी ने अवरोध में प्रधानमंत्री की भूमिका निभाते हुए ओटीटी प्लेटफॉर्म पर डेब्यू किया। उन्होंने अपने जीवन में बहुत से उतार चढ़ाव देखे और उन्हीं के शब्दों में, जीवन के उतार चढ़ाव ने मुझे विकट परिस्थितियों में कैसे मजबूत रहा जाए ये सिखाया है। एक भारतीय सैनिक होने के उनके अधूरे सपने ने उन्हें विकलांग सैनिकों के लिए धर्मार्थ फाउंडेशन शुरू करने के लिए प्रोत्साहित किया। इतना ही नहीं, हाल ही में उन्होंने ऐसे वरिष्ठ मराठी और हिंदी कलाकार जो आर्थिक रूप से कमजोर हैं, उनके लिए वृद्धाश्रम बनाने के लिए पुणे के पास जमीन दान दी है। 59 गौरवमयी वर्षों की यात्रा जो 1963 में शुरू हुई थी, वो 26 नवंबर 2022 को उनके जीवन मंच से फाइनल एग्जिट के साथ थम गई। तो आइए, ऐसे महान और उत्कृष्ट अभिनेता, शालीनता जिनके स्वभाव में थी, ऐसे बहुमुखी प्रतिभा के मालिक स्वर्गीय विक्रम गोखले जी को 2 मिनट का मौन रखकर अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करें। Namaskar. One of the biggest regrets of my life has been that I did not get an opportunity to work with Vikram. We used to keep meeting, and jaise ki Amit ne bataya, hamesha mera yahi sawal hota tha, Vikram, hum log saath kab kaam karenge? Aur wo hamesha kehte the, tu jab kahe tab. Afsos ki baat hai, kaisa nahi hua. Unke saath mera जो ताल्लुक था वो बहुत गहरा तो नहीं था, लेकिन एज अ कोलीग टू अ कोलीग एक रिलेशनशिप ज़रूर थी, और वो रिलेशनशिप इंतहाई रिस्पेक्ट की थी। विक्रम जी के बहुत गुण गाए जाते हैं, उनकी बहुत तारीफ़ें की जाती हैं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि एक्टर होने के नाते जो उनके सबसे बड़ी ताकत थी वो ये थी कि वो एक ही वक्त में बहुत ग्रेविटास था, उनमें बहुत संजीदगी थी, वो करख्त भी हो सकते थे, लेकिन उसके साथ साथ उनकी पर्सनालिटी में जेंटलनेस जो है वो इनहेरेंट थी। मुझे लगता है किसी भी आर्टिस्ट के लिए अगर आपके पास ये दो फैसिलिटीज़ हैं कि आप इतने सीरियस भी हो सकते हैं, इतने ग्रेविटास के साथ भी हो सकते हैं, येट यू कैन हैव द वंडर ऑफ अ चाइल्ड, विच इज़ व्हाट आई सो इन द मैनी पोर्ट्रेयल्स ऑफ विक्रम। मुझे याद है मैंने उड़ान देखी थी और मैं बिल्कुल उनको अद्भुत होके देखने लगी, क्योंकि जिस तरह से उस कैरेक्टर को उन्होंने पिया था, दैट टू मी वॉज अ रेवलेशन। मैं क्योंकि स्टैनिस्लावस्की के मेथड की ट्रेंड की भी लड़की हूँ, तो मुझे ये हमेशा बताया जाता था कि एक्टर के लिए अपने जाती पॉलिटिकल प्रिंसिपल्स अलग रख के एक्टर के लिए ये बहुत ज़रूरी है, दैट यू शुड बी एबल टू प्रीफिक्स द वर्ड्स इफ आई वर अ नाज़ी ऑफिसर, इफ आई वर अ क्रूअल king, if I was a man on the street, I should be able to do that. For me as an actor, ये सिर्फ वो actors कर सकते हैं जिनका जिंदगी के साथ जोड़ बहुत पक्का है. I always feel that an actor's resource base should be life itself, and that's the richness of Vikram as an actor. उपस्थित सभी
हमारे इंडस्ट्री के भाइयों को, बहनों को मेरा प्यार। विक्रम जी के साथ मैंने काम किया है और इत्तेफाक से उनके पिताश्री से भी मिल चुका हूँ। और विक्रम जी के बारे में जितना कहा गया है बिल्कुल सही है। बहुत अच्छे इंसान थे, बहुत बड़े फनकार। एज अ प्रेसिडेंट इन्होंने अपनी जिम्मेदारी निभाई। प्रेसिडेंट बनने के बाद जो भी उन्होंने काम किया, लेकिन प्रेसिडेंट बनने से पहले ना वो मेंबर थे ना प्रेसिडेंट थे, वो हमारे साथ। सुधीर जी, मैं सही बोल रहा हूँ? सुधीर जी, हम जब भी एसोसिएशन के काम के लिए जाते थे किसी मंत्री से मिलने, विक्रम जी वहाँ मौजूद होते थे। मैं आ रहा हूँ, मैं उनसे बात करूँगा, ये करूँगा, वो करूँगा, हमें हेल्प करते थे। प्रेसिडेंट तो बाद में बने, वो सही बोल रहा हूँ मैं? तो एक उनको प्यार था हमारे एसोसिएशन से, हमारे लोगों से, कि भाई मेरी तरफ से कोई फ़ायदा पहुँचे, ऐसा सोचना बहुत बड़ी बात होती है। कितने लोग सोचते हैं, और कितनी बड़ी बात है, उन्होंने एक एकड़ ज़मीन दे दी हमको मराठी इंडस्ट्री के लिए और हिंदी इंडस्ट्री के लिए, और उस ज़मीन का हम लोग ज़रूर फ़ायदा उठाएंगे। हमारे कुछ ज़रूरतमंद हमारे सीनियर आर्टिस्ट, उनका उनके रहने के लिए कुछ तो हम उसका उसको इस्तेमाल में लाएंगे। लेकिन ऐसे सोचने वाले कितने होते हैं, विक्रम साहब जैसे लोग बहुत कम हैं। मैं ऊपर वाले से प्रार्थना कर सकता हूँ, किसी को बोल नहीं सकता हूँ। मेरी ये प्रार्थना है कि हमारे इंडस्ट्री में बहुत से फनकार हैं, बहुत से कलाकार हैं, वो विक्रम जी से इंस्पिरेशन लें और औरों के लिए सोचें। अपने लिए तो हर कोई सोचता है, औरों के लिए भी सोचिए, यही ज़िंदगी है। और इन्होंने सोचा है और करके दिखाया है, इसलिए विक्रम गोखले साहब हमेशा याद रहेंगे, उनको हम याद करते रहेंगे। थैंक यू वेरी मच। 5 years before I made Aasman Se Aage, which was based on Ayn Rand's The Fountainhead, I had made my first feature film called Gawahi, which was also based on Ayn Rand's Night of January 16th. I knew Vrishali in those days. I took Vikramji's number from her. I called him up. I met him at the Holiday Inn Hotel and I blurted out, "Sir, I have no money." He said, "Take a deep breath, son. Tell me everything. We'll come to money last." So I told him it was based on Ayn Rand's Night of January 16th. There were two major leads, the two lawyers. It was a courtroom drama. I wanted him to play one of them. He had read the book. He said, "Who's playing the other lawyer?" I said, "I want to make it a female character and I wanted to cast Tanuja." He looked at me and said, "How much money can you afford? Because we don't work free, it's an insult." I said, "Fair enough, sir." He said, "From you, I will take 1,000 rupees per day for 10 days' work." I made the film in 15 days. It was directed by my friend, the late Anant Balani. Subsequently, Zeenat Aman, Tanuja, Ranjita Kaur, all of them came in at token amounts. And it is these people who made my industry feet solid in my first film. When you make a film with no money, it is fraught with difficulty. But I had one vision, that this film would release at the Metro Cinema or else I would die in the process. I remember one day when I had sprained my leg and I didn't come to the set. It was Vikram Gokhale who called my house and said, "Come right now." I said, "Sir, my foot is in very bad state." He said, "Are you dead?" I said, "No, no." He said, "Come." I limped my way to the set and he said, "Son, the show goes on. You are the father and the mother of this team and you will be here when we are here." I remember that. Subsequent to that, I made a serial called Nayi Dishaein. Shabana ji will remember. Her nephew Kamran Rizvi acted in it. Her nephew Sameer Arya shot it. And then I launched Raveena in Patthar Ke Phool. I launched Shah Rukh in Raju Ban Gaya Gentleman. And then I made Aasman Se Aage. Again Ayn Rand. There were two very powerful characters in that. A character called Ellsworth Toohey, who was Pankaj Kapoor in my head in thoughts,
and Henry Cameron, which had to be Vikram Gokhale. I walked into him again, and he smiles and says, this time, do you have a budget or not? I said, yes, sir, I do. You have to name your price, and I will happily pay you. If you had not been there then, I wouldn't have been here now. His father, Chandrakant Gokhaleji, also acted in Aasman Se Aage, along with Amrita Singh, Pankaj Kapoor, Naveen Nischal, Kiran Kumar, Anju Mahindru, everybody. It was a very big ensemble. I'm very proud of both these, Gawahi and Aasman Se Aage. Today I'm fighting very badly throat cancer. I have come behind the doctor's backs to come here and pay a tribute to the man who told me the show must go on. The doctor said I had 6 months. I beat them to that. I have a long time left. I've won that battle. Then they said I will never be able to talk again because it's right there in my vocal cords. The fact that I'm standing here in front of you and talking is a tribute to those stalwarts who gave me the courage, vision, and inspiration to be here and survive 42 years in our industry. I'm only here to pay my respects and say thank you to Vikram sir, as I would to people, and he has specially been an inspiration. Zahir hai, bahut se log yahan mujhe jante nahi honge. Uska aaj mujhe koi gham nahi hai. Kyunki aaj main jis wajah se yahan aaya hoon ya yahan bulaya gaya hoon, uski ek bahut badi wajah ye insaan raha hai aur rahega hamesha. रिश्ता हमारा बहुत बहुत सालों से है. जब मैं फुल टाइमर बन के शुरुआत में यहाँ आया था, आई एम मोर ऑफ अ टेलीविजन एक्टर, यू माइट कॉल मी. थिएटर भी करता रहा हूँ. बहुत पहले, करीब 22 साल पहले होगा, जब शुरुआती दौर में मैं कोई सीरियल कर रहा था, मेरा पहला सीन था जिसमें वो मेरे पापा बने थे. और वो सीन, मैं आता हूँ, मेरी छोटी बहन का देहांत हो गया और मैं कहीं बाहर से आता हूँ, और वो टिपिकल जो सीन होता है उस तरह का सीन था. वो सीन हमने थोड़ा रिहर्स करके किया. उसके बाद जैसे ही कट हुआ, विक्रम जी ने ऐसे हाथ ऊपर किया, डायरेक्टर को बोला रुक, मुझे हाथ पकड़ के ले गए मॉनिटर की तरफ, प्ले करो बोला. कुछ नहीं कहा, बोला फिर से एक बार देख. मेरे साथ में बैठ के सीन देखा. देखते देखते मेरा कॉन्फिडेंस टूट चुका था, क्योंकि मैंने बहुत गंदा किया था ऐसा मुझे लगने लगा था. तो मेरा चेहरा जो उतर रहा है उसे देख के उन्होंने बोला, समझ में आया क्या हुआ है? मैंने बोला हाँ, तो चल फिर करते हैं. मेरे हाथ पैर फूल गए थे, मैं कुछ बोलने की स्थिति में नहीं था, लेकिन बोले कुछ नहीं, चल आ बाहर सिगरेट पीते हैं. वो पीते नहीं थे, लेकिन फिर भी मेरे साथ एक सिगरेट भी पी ली. और फिर हमने सीन किया, और वो करते करते समझ में आ गया कि अब कुछ ठीक ही हो रहा है. उन्होंने क्या करना है, कैसे करना है, ये कुछ नहीं कहा, सिर्फ दिखाया कि ये देखो और समझो. दैट वॉज द बिगनिंग. पता नहीं कब, उसके बाद उनके साथ काफ़ी काम करता रहा. काम करते करते मैं उन्हें डैड बुलाने लगा. वो अभी तक कायम था. और शायद एक बहुत सौभाग्य की और बहुत दुर्भाग्य की बात है कि शायद उन्होंने जाने से पहले भी जो लास्ट काम किया, मुझे पता नहीं, शायद काकू इस बात का असल क्या है बताएंगी, लेकिन शायद वो बीमार होने से पहले आखिरी काम भी शायद हम लोग ने साथ में किया, 7 और 8 अक्टूबर को. तब बहुत बातें हुई, एक नई फिल्म की प्लानिंग हुई, स्टोरी सुनाई गई, 2 दिन मुझे क्या क्या करना है, ये तो हमेशा होता रहा. लेकिन शायद वो, पता नहीं उसके बाद उन्होंने शूटिंग की या नहीं की, उसके बाद भी हमारी कुछ और पर्सनल चीज़ों को लेकर बातें होती रहीं. उनके बर्थडे पे हमने फ़ोन किया था, मेरी बेटी तब पूना में थी, उनके लिए उन्होंने, मेरी बेटी ने कुर्ता भी खरीदा था कि उनको जाके गिफ्ट करेंगे, लेकिन वो पूना में नहीं थे उस दिन, क्योंकि वो भाग जाते थे बर्थडे पे, वो अपने घर में नहीं रहते थे, कहीं निकल जाते थे पिछले कुछ सालों से. तो बोले मैं नेक्स्ट डे आऊँगा, तब वो, आज भी वो कुर्ता मेरे पास वैसा ही पड़ा हुआ है. अभी 2 दिन में मेरी बेटी की शादी है,
उसमें वो आने वाले थे, बहुत कुछ पूछा था, बहुत जाना था, बहुत प्यार से। मैंने पहला अपना घर लिया 2002 में शायद, हाँ 2002 में। तब भी एक बार उनको मैंने बोला था कि घर लिया है, मैं इस दिन शिफ्ट हो रहा हूँ, पूजा है को आपको आना है। सुबह 8 बजे मेरी 5 लोगों की फैमिली के अलावा पहले किसी बाहर के या बाहर के छठे आदमी का अगर कदम पड़ा हो मेरे घर में तो वो विक्रम काका थे, वो डैड थे। मुझे पता ही नहीं था वो आने वाले, क्योंकि वो कभी कभी हाँ मैं आऊँगा प्ले देखने आऊँगा बोलते थे, आते नहीं थे, लेकिन यहाँ पहुँच गए। मैंने दरवाज़ा खोला एंड आई वॉज अमेज्ड। और फिर आके जो अपने तरीके से वो सारा घर अपने कब्जे में ले लेते हैं, इनसे बात करो, माँ से बात करो, सबसे, वो बहुत बहुत देर तक बैठे। इससे और क्या सौभाग्य की बात हो सकती है? और सबसे बड़ा सौभाग्य जिसे मैं कभी नहीं भूलूंगा, भूल ही नहीं सकता, जिस मराठी प्ले के लिए विक्रम जी जाने जाते हैं, जाने जाते रहेंगे हमेशा, जयवंत दळवी लिखित बैरिस्टर नाटक जो उन्होंने 1976-77 में किया था, उसके बाद वो किसी ने नहीं किया। फिर एक बहुत ही बड़ा, बहुत ही डिफिकल्ट प्ले, उसके बाद उन्होंने ही 2 बार वो किया, मैंने देखा ही नहीं था वो। और अचानक सौभाग्य से एक दिन उनका फोन आया कि बैरिस्टर कर रहा हूँ, और मैं उस वक्त बहुत बिजी था, मैं मुझे पता ही नहीं था किस लिए बुला रहे, बोले आज आ। मैंने बोला मैं आऊँगा, कुछ भी करके आऊँगा, मैं बैकस्टेज करूँगा, क्योंकि मुझे नाटक सीखना है, पढ़ा हुआ है, समझने की कोशिश की है, समझ भी नहीं आ रहा है, लेकिन आप अगर डायरेक्ट कर रहे हैं, आप ही काम कर रहे हैं, आप ही कर रहे हैं, तो मैं बैकस्टेज करने आ रहा हूँ। बैकस्टेज करने के लिए मैं गया था, वो जिनको कास्ट करना चाहते थे, ऐसे मेरे ही अपने बहुत करीबी काबिल दोस्तों को जिनको विक्रम जी ने चुना था, उनको मैं फ़ोन पे कन्विंस कर रहा था, अरे यार करना, बैरिस्टर कर रहे हैं, विक्रम जी कर रहे हैं यार, लेकिन वो हुआ नहीं। और अचानक एक दिन उन्होंने मुझसे पूछा, तुम करोगे? मैं सुधबुद में ही था, नहीं था कि क्या मैं करूँगा, मतलब क्या, ये समझ में ही नहीं आया। मैंने बोला हाँ, मुझ पर विश्वास है। मैंने बोला बिल्कुल, आप पर नहीं तो और किस पर विश्वास हो सकता, बस तू कर रहा है बैरिस्टर। और उसके बाद के जो 2 महीने थे मेरी जिंदगी के, आज तक के सबसे सबसे बेहतरीन दिन थे वो, क्योंकि उनके साथ वो नाटक पढ़ना, वो समझने की कोशिश करना, वो सीखना, वो रिहर्सल्स करना, वो उनकी डांट खाना, बहुत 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 किस्से, अगर वो किस्से सुनाने लगो तो शायद 4 घंटे निकल जाए। नमस्कार सेंटा के सभी मेंबर्स को नमस्कार। मित्रों, हमारे प्रेसिडेंट विक्रम गोखले जी का कुछ दिनों पहले देहांत हुआ। वो शरीर से हमारे बीच नहीं रहे, किंतु विचारों से, उनका जो अभ्यास, उनका जो मार्गदर्शन हमें मिला है वो बड़ा अद्भुत रहा है। पग पग पर, पल पल पर उनका मार्गदर्शन हमें प्राप्त हुआ है। पिछले 10 वर्षों में उनका जो मार्गदर्शन हमें प्राप्त हुआ है, और पिछले 5 वर्षों में उनके ही मार्गदर्शन में जो भी कार्य किया है वो उनके ही मार्गदर्शन में। मित्रों, चाहे वो कोरोना काल हो, कोरोना काल में किसी भी अभिनेता या अभिनेत्री का कोई भी प्रॉब्लम हो उन तक पहुंचा हो, अनाज पहुंच रहा है कि नहीं, क्या हो रहा है, उसकी खबर बात वो पल पल हमसे लेते रहते थे। उनकी तबीयत पिछले 2-2.5 साल से नासाज रहती थी, वो पुणे में ही स्थित थे, वो अस्पताल में भी जब भी रहते थे तब भी वहां से, चाहे अमित बहल हो, चाहे संजय भाटिया हो, मैं हूं, सभी को फोन करते थे, क्या हो रहा है। हर एक काम का वो पूरा ब्यौरा लेते थे। अस्पताल में मतलब उनका इलाज चल रहा है, वो बेड में से फोन करते थे, ये समर्पण था उनका। कलाकार तो वो लेजेंडरी थे, लेकिन अपने कला क्षेत्र के लोगों के लिए, अपने कलाकारों के लिए बहुत ही संवेदनशील थे। और उसका उदाहरण मैं कहता हूं कि पिछले साल उन्होंने अपनी 2 एकड़ जमीन,
एक एकड़ उन्होंने मराठी चित्रपट महामंडल को दी और एक एकड़ हमें सिंटा को दी कि उस एक एकड़ में आप जो कलाकार जो है वो जो वृद्ध अवस्था में जब चाहे उनको मतलब कुटुंब में कोई आधार नहीं रहता, निराधार हो जाते हैं या कुछ भी तकलीफें हैं, वो लोगों के लिए वहां पर कुछ बनाए, ये उनकी इच्छा थी और हम जरूर वो काम करेंगे। मतलब लक्ष्मी या पैसा सबके पास होता है लेकिन समाज के प्रति मेरा कुछ जबरदस्त कर्तव्य है ये मानकर चलना, ये बहुत कम लोगों में होता है। और उनमें से एक लेजेंडरी हमारे विक्रम गोखले जी थे जिन्हें हम सब लोग विक्रम काका ही पुकारते थे, वो हमारे काका ही थे। मैंने उनके साथ बहुत काम किया है, टीवी सीरियलों में काम किया है, फिल्मों में काम किया है, लेकिन एक संस्मरण है एक जो मैं कभी नहीं भूल सकता, सात जन्म तक नहीं भूल सकता। 2001 में मैं, ये बड़ा बड़ा संवेदनशील विषय है मेरे लिए इसलिए वो मुझे याद आ रहा है इसलिए मैं आपसे साझा करना चाहता हूं। मैं 2001 में मुझे स्ट्रोक हुआ था और मैं अस्पताल में था, लगभग 1.5 महीना लीलावती में था। मेरा जीना मुश्किल था, मेरी बचने की कोई आशा नहीं थी। 1.5 महीना लीलावती में था और उस 1.5 महीने के दौरान विक्रम काका हमेशा लीलावती में आते थे। मैं मेरा कॉन्फिडेंस खो चुका था, दो पांव पर चल भी नहीं सकता था। चार लोग पकड़ते थे तो पैर मेरे दो पांव पर वहां मुश्किल से खड़ा हो सकता था। ऐसी अवस्था में विक्रम गोखले जी वहां आते थे और वो मेरा आत्मविश्वास हर रोज बढ़ा कर ही जाते थे। वो रोज कहते थे कि अपना आत्मविश्वास मत खोना, अपनी आप बीती मुझे बताते थे कि कैसे वे इस इंडस्ट्री से 5 साल दूर रहे फिर भी उन्होंने आत्मविश्वास नहीं खोया था। बस वो मंत्र जो उन्होंने दिया उसके बलबूते पे मैं आज आपके सामने खड़ा हूं। बस मैं, वो हमारे बीच तो नहीं है शरीर से लेकिन उनके विचारों से, उनकी जो समर्पित भावना है उस भावना के साथ इस समाज के लिए करना या समाज के लिए खड़ा रहना ये आर्टिस्ट का, ये कलाकार का कर्तव्य है, वो विक्रम जी हमें सिखा कर गए हैं। बस उनके मार्गदर्शन, उनके विचार ये सदैव हमें पग पग पर सहायभूत रहे और उनके विचारों पर, उनके मार्गदर्शन पर चलने की ईश्वर हमें सदैव शक्ति दे और ईश्वर उनके आत्मा को सदगति दे और उनके कुटुंब को, काकी को और दोनों पुत्रियों को बहुत बहुत बल दे ईश्वर। बस यही ईश्वर से प्रार्थना करता हूं। मैं अशोक सराफ, हमारी हिंदी फिल्म इंडस्ट्री, मराठी फिल्म इंडस्ट्री और मराठी थिएटर के जाने माने कलाकार श्री विक्रम गोखले जी, इनका हाल में ही देहांत हुआ। पूरे महाराष्ट्र, महाराष्ट्र ही नहीं तो पूरे भारत के लिए ये बहुत बड़ी दुख भरी घटना है। विक्रम जी के पिताजी श्री चंद्रकांत गोखले, ये भी इंडस्ट्री के एक बहुत बड़े बेहतरीन अभिनेता थे। काफी लोगों को मालूम ही होगा कि विक्रम जी की परदादी दुर्गाबाई कामत और दादी कमलाबाई गोखले दोनों भी ज्येष्ठ अभिनेत्रियां हुआ करती थी। इतना ही नहीं,
तो उनकी परदादी दुर्गाबाई कामत ये 1913 में भारतीय फिल्मों में काम करने वाली पहली महिला थी। इस तरह विक्रम जी को अभिनय की परंपरा जन्म से ही मिली थी। विक्रम जी एक बेहतरीन अभिनेता तो थे ही, उसके साथ वो एक इंटेलिजेंट अभिनेता भी थे। कोई भी किरदार निभाने से पहले वो उसका डिटेल स्टडी किया करते थे। विक्रम जी के साथ मैंने बहुत फिल्मों में काम किया, उनके साथ काम करने का अनुभव कुछ और ही था। दो डायलॉग्स में पॉज लेने की उनकी अलग ही खासियत थी जो बहुत पॉपुलर हो गई। विक्रम एक बहुत बढ़िया अभिनेता था ही, लेकिन उसके साथ वो एक अच्छा इंसान भी था। सभी उपस्थित जनों को मेरा नमस्कार। विक्रम जी के बारे में मेरे ख्याल से सब कुछ कह दिया गया है, ऐसा कुछ बचा नहीं जो कहा जाए, या मतलब सारी बातें हो चुकी हैं। मेरा उनसे नाता एक जब शुरू में आया था तो उनका नाटक जिसकी बात अभी हुई थी बैरिस्टर, ये मैंने देखा था। और चूंकि मेरी भी शुरुआत थी यहाँ और उनकी अदाकारी जब देखी और वो नाटक की प्रस्तुति, और जब आए थे हम बम्बई, मराठी नाटक देखना पसंद करता था क्योंकि एक मराठी थिएटर में एक थिएटर की परंपरा रही है जो कि अद्भुत है और जो बहुत ही सराहनीय है और जिससे बड़ी प्रेरणा मिलती है एक नाटककार को। तो एक उनके काम को सराहते रहे लेकिन कभी काम करने का मौका नहीं मिला। फिर एक छोटी सी शॉर्ट फिल्म टेलीविज़न के लिए बनी थी जिसमें मैंने उनके साथ पहली बार काम किया था और वो मेरा पहला एक्सपीरियंस था उनके साथ। और जिस तरह से हम सीन को रिहर्स करते थे, पहले तो मुझे ये लगा कि क्योंकि मैं भी नया ही था उस वक्त, और जब रिहर्स करते थे तो धीरे धीरे मेरा अपना तरीका काम करने का, उनका अपना प्रिपरेशन का तरीका, तो कहीं थोड़ी देर रिहर्स करने के बाद एक जिसे कहते हैं अपने आप ही एक विचारधारा का मिलन कह लीजिए या भावनाओं का मिलन कह लीजिए और आदान प्रदान कह लीजिए, वो इतना स्वाभाविक हुआ, इतना नेचुरल हुआ कि मैं दंग रह गया कि ये इतने कम समय में, ये चार पांच रीडिंग करने के बाद इस सीन की, कैसे ये एक दूसरे में हम मिल गए, एक दूसरे से शामिल हो गए। तो वो पूरा सीन वीन होगा, उसके बाद बड़ा आनंद आया और एक दूसरे के लिए हमने कहा कि भाई सर आप तो कमाल हैं, ये आप बढ़िया, ये चलता रहा। ये मेरा पहला उनके साथ तजुर्बा था, लेकिन वो उस दिन के बाद मैं कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि उनसे मेरा संपर्क टूटा हुआ। कहीं ना कहीं मुलाकात होती थी, बहुत ज़्यादा काम करने का मौका नहीं मिला। उसके बाद एक थोड़ा मज़ेदार सा है किस्सा कि अग्निपथ में मैंने उनके साथ काम किया था। एक बड़ा बेहतरीन सीन था उस फिल्म में जिसमें मैं, अमित जी और विक्रम जी थे, और बहुत बढ़िया सीन था और मुझे ऐसा लगा कि ये सीन मेरे लिए भी बहुत मतलब इसको लोग पसंद करेंगे और मुझे इससे बहुत वो एक जैसे कहना चाहिए अप्रिसिएशन मिलेगा। तो उत्साहित था और वो सीन हमने किया, बहुत बेहतरीन सीन हुआ। और उसके बाद जब फिल्म रिलीज पे आई, मैं डबिंग पे गया तो देखा वो सीन ही नहीं है। तो मैंने कहा ये क्या हो गया यार, ये तो सबसे मेरा पसंदीदा सीन था, ये है ही नहीं। तो विक्रम जी से मुलाकात हुई और मैंने कहा कि विक्रम जी वो जिस सीन की हम तारीफ कर रहे थे, जिसका वो सब कर रहे थे, वो तो है ही नहीं है, उसका तो मुझे बड़ा अफसोस हो रहा है, वो सीन ही गायब है। और मैं समझ रहा था कि सीन हम लोगों का हाईलाइट सीन होगा उस फिल्म का। तो कहने लगे नहीं यार, ये तो सिनेमा है, इसमें ये थिएटर तो है नहीं, इसमें कहाँ क्या कट जाए कुछ नहीं, बस अपना काम करते रहो। So everyone has spoken such great things about Vikram ji, and all of us know how great he was as a human being, as an actor,
But here, one small thing which I thought I should share to indicate the magnanimity of the man. In 2009, when my son was contesting elections, he stood for MLA in South Bombay, that was his constituency. Vikramji told me himself, Smita, I am going to come for you as a moral support, and because it's your son, I'm going to come and do prachar for you. I was shocked when he said that, because in the acting field, on stage, on screen, that he has helped so many people, the social work that he has done, everybody knows. But this is not something which I expected Vikram Gokhale. I don't know whether even Roshali knows about it, his wife. So this must be news to you. But this is what he did, and he did come. And we went all over Tardev and he did prachar. He spoke to the audiences, he told them, and he spoke such lovely things about me and my son, which I was so touched. That is something which I don't think anybody knows about it, because it was all kept under wraps. And I mean, nobody spoke about it at that point in time. But this is what he did for me. For me, these were great things. Of course, besides having worked with him and the incidences that we shared on the set, we spoke so much of spirituality, since it was the interest of both of us. That is another thing which all of us know and all of us have shared. My role with him in Hum Dil De Chuke Sanam Aap Pair was highly appreciated at that point in time, and it was great to share a screen with such a illustrious human being. It is something else. Having said that, I have to say that camera is a faithful friend of all actors. It so lovingly keeps capturing all the images, pictures, sounds, smiles, and tears. We can never forget you, Vikramji. You will never be forgotten. But certainly, I have to say, you will be missed by the Marathi industry and the Hindi industry. I will just pray to the divine that his soul does the transition peacefully. That's all. Thank you very much. Namaste. Vikram Gokhale ji, बहुत अच्छे इंसान थे भी कभी कभी किसी इंसान से जब 20-25 दिन पहले बात की और उसको थे से एड्रेस करना भी बड़ा अजीब लगता है. मेरी मुलाकात उनसे बहुत साल पहले हुई थी एंड बहुत ही गर्मजोशी से मिलते थे. और पिछले एक डेढ़ दो साल से मैं उनसे लगातार बात कर रहा था. वो एक स्क्रिप्ट मुझे भेज रहे थे और चाहते थे कि हम दोनों साथ में काम करें. और एज एन एक्टर, एज ए कलाकार, थिएटर एक्टर, सिनेमा के एक्टर, मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा है. संयम क्या होता है कला के प्रदर्शन के वक्त, एक्टिंग करते वक्त, वो मैंने उनसे सीखा है. लैंग्वेज की साफ गोई क्या होती है वो मैंने उनसे सीखा है. ठहराव क्या होता है, पॉज क्या होता है, मतलब मैंने बहुत कम ऐसे एक्टर देखे हैं जो पॉज का इस्तेमाल इतनी खूबसूरती से करते हैं. एक छोटे से वीडियो में उनके बारे में जितने दिमाग में ख्यालात चल रहे हैं उनके बारे में बात करना बहुत मुश्किल है. बट हमारे देश ने वाकई एक बहुत ही उम्दा कलाकार खोया है, और मैंने पर्सनल लेवल पर एक बहुत ही अच्छा इंसान और एक बहुत ही अच्छा दोस्त खोया है. मेरी श्रद्धांजलि उनको और मेरी सांत्वना उनके परिवार वालों को. और मैंने तो अभी उनकी हिंदी रूपांतर वाली फिल्म उनकी अनुमति की है, और मेरा उनका हमेशा ही चलता था. वो बोलते थे कि, मैंने कहा था कि जब उनकी फिल्म देख के, अनुमति देख के, मैंने हिंदी में जो सिग्नेचर बन रही है, मैंने कहा मैं तो ऐसा नहीं कर सकता आपने जैसा किया है. कहता नहीं नहीं आप कर लेंगे. एंड मैंने सोचा था कि जब मैं उनको फिल्म दिखाऊँगा तो मुझे पता लगेगा कि उनका रिएक्शन, अनफॉर्चुनेटली ही वोंट बी देयर. दैट्स वाई I dedicate my performance of the signature to Vikram Gokhaleji's memory. Om Shanti. Namaskar. Vikram Gokhaleji. मुझे उनके साथ काम करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ. बहुत ही संजीदा इंसान और एक बहुत ही बेहतरीन कलाकार थे. आज वो हमारे बीच में नहीं है, उनके जाने का अफसोस जरूर है, लेकिन
सच कहूं तो जब भी उनके बारे में सोचता हूं ना, एक चेहरे पर मुस्कान सी आ जाती है, समथिंग वेरी पॉजिटिव अबाउट हिम। श्रद्धांजलि, ओम शांति। हमारी जिंदगी के सफर में हमें बहुत कुछ मिल जाता है, लेकिन एक दोस्त मिलना बड़ा मुश्किल होता है। मैं अपने आप को खुशकिस्मत समझता हूँ कि मेरी जिंदगी में कुछ चंद लोग हैं जो मेरे दोस्त हैं, जो आंखों के जरिए दिल में उतर जाते हैं और फिर हमेशा दिल में ही रहते हैं। विक्की मेरे लिए यही था, किसी के लिए विक्रम गोखले, किसी के लिए विक्रम काका, किसी के लिए विक्रम साहब, विक्रम जी, लेकिन मेरे लिए सिर्फ विक्की। और उसके लिए मैं किरण ने हे लंबू बस। विक्की एज एन एक्टर तो आप जानते हैं कि व्हाट अ ब्रिलियंट एक्टर ही वॉज, कैपेबल ऑफ परफॉर्मिंग एनी रोल गिवन टू हिम। जब भी आप उसकी कोई फिल्म देखते हैं या उसका स्टेज का थिएटर का प्ले देखते हैं, तो आपको यही लगता है कि ये रोल जो विक्की ने किया है ये कोई और कर ही नहीं सकता। हमने कई हिंदी फिल्में साथ में की, गुजराती फिल्में तो बहुत ज़्यादा की, और हमेशा हम लोग एक फिल्म थे जिसमें डबल हीरो होते थे, तो एक हीरो विक्की होता था, एक मैं होता था। जो भी इमोशनल और ड्रामेटिक सीन्स होते थे वो विक्की के हिस्से में जाते थे, विक्की करता था, और जो भी थोड़ा बहुत एक्शन है वो मैं कर लिया करता था। मुझे अरेंजमेंट बहुत सूट होता था, क्योंकि मैं जानता था कि जो सीन विक्की करेगा वो मैं कर ही नहीं सकता। मुझे अपने बारे में एज एन एक्टर बिल्कुल खुशफहमी नहीं है, तो बड़ा अच्छा रहता। और बहुत ही हमने बहुत वक्त साथ में बिताया। अहमदाबाद में हम शूटिंग करते थे और रिवेरा होटल था वहाँ पर, जहाँ पर हम रहा करते थे, और आउटडोर के दौरान बैठ के शाम को पैकअप के बाद बैठा करते थे, यहाँ वहाँ की बातें डिस्कस करते थे, एक एक ड्रिंक पीते थे। बोथ ऑफ अस हैड अ परमिट एनीवे। तो उसके बाद खाना ना मंगाते थे, खाने का बहुत शौक था उसको, ही लाइक गुड फूड। बट मुझसे हमेशा कहता था कि क्या है लंबू तू यार, कैसा खाना खाता है, ये सूप और सैलड वैलड खाता है, क्या है, क्या है नाटक? नाटक नहीं यार, मुझे सूट होता है वो। खैर एनीवे, फिर क्या होता था कि डिस्कशन होता था, रात काफ़ी हो जाती थी, तो कहता था ये लंबू मैं एक काम करता हूँ, मैं तेरे रूम में सो जाता हूँ। तो बिस्तर पर सो जाता था, और मैं तो हमेशा फर्श पर सोता हूँ, फ्लोर पर सोता हूँ, क्योंकि मेरी टांगे लंबी हैं और बेड का जो लेंथ होता है छोटा होता, तो आई स्लीप ऑन द फ्लोर एनीवे। तो फिर शूटिंग वूटिंग करते थे, और बहुत बहुत सारी यादें उन शूटिंग्स की हैं मेरे पास। अगर उनके बारे में बात करने जाऊँगा तो बहुत लंबा हो जाएगा ये वीडियो। खैर फिर वो पूना शिफ्ट हो गया, मैं बॉम्बे में था, और मिलना जुलना थोड़ा सा कम हो गया। फिर एक दिन मुझे फ़ोन आया कि लंबू मैं एक शॉर्ट फिल्म बना रहा मराठी की, और उसमें एक मेडिकल कॉलेज के डीन का रोल है, तू करेगा क्या? देखिए दो सीन है, लेकिन अगर तू हाँ बोलता है ना तो फिर मैं दो के चार सीन कर दूंगा। तो मैं चला गया शूटिंग करने के लिए, और आई हैड द एक्सपीरियंस ऑफ वर्किंग विद माई फ्रेंड एज अ डायरेक्टर ऑल्सो, तो वंडरफुल एक्सपीरियंस आई हैड विद हिम इन पूना। एंड फिर फोन पे बात बात जो होती थी, तो कहता था कि यार तबीयत थोड़ी सी ठीक नहीं है, और दैट वरीड मी अ लॉट। मैं उसको फोन वोन करके पूछा करता था अब कैसा है तू, अब कैसा है तू। फिर देखिए ये आना जाना तो लगा रहता है, प्रकृति का नियम है ये। फिर मेरे दोस्त ने अपना ये पार्थिव शरीर, ये जो फिजिकल बॉडी है, ये त्याग दिया, और गॉन टू अ हैप्पी प्लेस। अब कोई इंजेक्शन नहीं, कोई नीडल नहीं, कोई वेंटिलेटर नहीं है, मुक्त हो गया, आज़ाद हो गया हर चीज़ से वो। और भाई मेरा ये मानना है कि जब इंसान चला जाता है तो रियली जाता नहीं है, वही कहीं आसपास रहता है, एक और किसी डिमेंशन में रहता है, किसी रेल में रहता है, और वो हमेशा हमें देखता रहता है। हम शायद उसे ना देख पाए, लेकिन हमें कभी कभार उसकी प्रेजेंस का, उसकी मौजूदगी का एहसास होता है। और आई एम श्योर आज जब हम यहाँ बैठ के उसके बारे में बात करें तो वो विक्की यहीं कहीं है, और हम सबको देख रहा है, हम सबको सुन रहा है। एंड समटाइम्स यू नो आई रियली माई हार्ट डज नॉट बिलीव दैट माई फ्रेंड इज not physically present in this world, and that makes me sad. But ऐसी जो जिंदगियाँ होती हैं उसको उसे mourn नहीं करना चाहिए, बल्कि उन ऐसी जिंदगियों को celebrate करना चाहिए। So today we all here gathered here and pay my I'm not going to pay my respect as such to him, but I will always tell him that yaar, I have always loved you and will always love you. So wherever you are, be at peace, be happy, and always remember, buddy, that I love you very much.
विक्रम गोखले साहब। विक्रम साहब का नाम बोलते ही एक प्रसन्नता होती है। इतना मीठा इंसान, इतना बेहतरीन इंसान, इतना कंपैशनेट इंसान। रोज जब आजू बाजू रहते हैं तो यू फील सेफ, यू फील नाइस इन द कंपनी ऑफ अ गुड ह्यूमन बीइंग, एंड ही विल ऑलवेज गाइड यू, विल नॉट इम्पोज हिज थिंकिंग और हिज आइडिया, बट ही विल गाइड यू। और इतना एक्सपीरियंस रहा है उनका थिएटर में। जब मैंने उनको थिएटर में पहली बार देखा था बैरिस्टर नाटक में, तो आई वॉज ऑलमोस्ट स्टन, सो मच सो कि मैंने 3 शो देख लिए थे लगातार। और मैंने सोचा ऐसे इंसान के साथ अगर मुझे काम करने का मौका मिलेगा तो कितना सीखने को मिलेगा। बाद में मैंने उनका लपन डाव देखा, नकलत देखा, ऐसे सारे ड्रामा देखे मैंने उनके। और क्योंकि मैं गुजराती थिएटर में काम करता हूँ और वो गुजराती थिएटर में काम नहीं करते, तो हमें मुझे काम करने का कभी मौका नहीं मिला। लेकिन हमको मौका मिला फिल्म में काम करने का, दे धनाधर और भूल भुलैया। भूल भुलैया में हम जयपुर में थे और क्योंकि आउटडोर में थे तो सुबह रात शाम हम बात कर सकते थे, इतना जानने को मिलता था उनसे। एक एक गंभीरता, एक ठहराव कमाल का था उनका जिंदगी के प्रति, लोगों के प्रति उनका रवैया बड़ा समझदारी वाला था। A very good evening to all of you. I thank Amit for all the high praise that he gave me. I'm not deserving of it. And today it gives me great, it's a privilege really to speak about Vikram Gokhaleji, whom I didn't really meet for a very long time in the film industry. However, there were several occasions outside actual films that I made his acquaintance. And what struck me about Vikramji was his childlike quality, an honesty and a charm about him that was really, really riveting. And many years later, I had the opportunity to work with him quite recently in Mission Mangal 2019 mein wo film ki thi humne saath mein. Aur wahan bhi mujhe aisa laga ki he was so down to earth, and he epitomized the saying that, you know, the truly great, the people who are truly great, celebrity and greatness sits very lightly on their shoulders. And Vikramji really epitomized this quality. He was extremely down to earth, very helpful, a very charming human being. And of course, he was the president of Cinta, and I had the opportunity in 2019, when humne ye Mission Mangal complete ki thi, uske baad pandemic aaya aur lockdown aaya uske baad, to 2021 में ये कानून कुछ आया था कि लोग जो आर्टिस्ट हैं और बाकी जो फिल्म इंडस्ट्री के लोग हैं वो 60 साल की उम्र से अगर ज़्यादा हैं तो उनका वो काम नहीं कर पाएंगे। तो इन दिस रिगार्ड आई हैड स्पोकन टू अमित, हु वाज एक्सट्रीमली सपोर्टिव, एंड वी वांटेड टू ब्रिंग दिस इशू अप एज टू हाउ दिस टू बी वेरी ऑनेस्ट इज वेरी अब्सर्ड ruling can be implemented, which would make a lot of people in the film industry suffer. Of course, everybody as usual thought that we are talking only about the actors, and because they come on the screen, but it affected, and it would have affected, a lot of people across the film industry, across the board, who were not permitted to work over the age of 60. And I remember calling Vikram Gokhale Saab, and Amit told me that he said he's not keeping very good health, but I still plucked up the courage and I spoke to Vikramji, and he was so spontaneous. Turant unka uttar aaya ki Dalip, don't worry, main ye baat Uddhav Thackeray saab ke paas le jaunga. Immediately, there was no politics about it ki hum ye karenge wo karenge, main ye nahi kar sakta. Turant jawab aaya, and he went ahead with it. Unne kaha iska hal hum nikalenge, aap befikar rahiye, ये मतलब हम होने नहीं देंगे कि 60 साल की उम्र से ज़्यादा लोग काम नहीं कर पाएंगे. तो दिस वॉज अ क्वालिटी अबाउट हिम दैट आई रियली एडमायर्ड, एंड आई एम वेरी वेरी ग्रेटफुल दैट यू बीन गिवन मी दिस अपॉर्चुनिटी टू पे ट्रिब्यूट टू नॉट ओनली अ वंडरफुल आर्टिस्ट हुज एक्लेड्स यू हैव ऑल हर्ड, बट टू अ वंडरफुल ह्यूमन बीइंग. आई एक्सटेंड माय डीपेस्ट कंडोलेंसेस टू द फैमिली, एंड वंस अगेन आई थैंक यू ऑल फॉर inviting me here to speak on behalf of this truly remarkable
human being. It has been my privilege having known such an accomplished actor and a very sensitive person. बहुत सारी सुनहरी यादें उनके साथ जुड़ी हुई हैं. हम लोगों ने कुछ सालों तक साथ में काम किया, especially एक सीरियल था अकबर बिरबल, जहाँ कई काफ़ी वक्त तक हमने साथ में काम किया और बहुत मज़ा आया. एंड इट वॉज़ अ ट्रीट टू वॉच हिम परफॉर्म. उनको संगीत का भी बहुत शौक था और ये उसी वक्त मुझे पता चला, और वो काफ़ी चीज़ें गुनगुनाया करते थे और एनकरेज करते थे कि साथ में गाएं भी. अकबर बीरबल के दौरान हम लोगों के मेकअप रूम सेपरेट होते थे, बट हम लोग इतने हम लोग घुल मिल गए थे कि हम लोग लंच खाना सब साथ में खाते थे. खाने के अलावा भी हम लोग साथ में जो फ्री टाइम मिलता था मिलते थे, बातें करते थे और ये ऐसे ही गुनगुनाते थे. बहुत मज़ा आता था और एक्टिंग की भी बातें करते थे, और उनको परफॉर्म करते हुए देख कर बहुत कुछ सीखने को भी मुझे मिला. उसके अलावा भी और प्रोग्राम्स में काम किया, बट टू सी हिम परफॉर्म वॉज अ ट्रीट. एंड मैं मानता हूँ कि इट्स माई ऑनर एंड माई प्रिविलेज कि मैंने उनके साथ काम किया और उनको जाना. एक जिंदादिली के साथ मिलते थे. बाद में कई वर्षों तक हम नहीं मिले इन प्रोग्राम्स के बाद, पर जब जब भी मिले, सडनली कहीं मिल गए तो बड़े प्यार से, बड़े प्रेम से मिलते थे और बड़े जिंदादिली के साथ मिलते थे. और इतना बड़ा स्टेचर उनका था, उसके बावजूद बड़े अनएज्यूमिंग पर्सन थे. बड़े आराम से मिलते थे सभी लोगों के साथ. और शायद इनका ये फिलैंथ्रोपी का काम उनका उसी वक्त धीरे धीरे शुरू हो गया था, जो होकर अब हम सब जानते हैं कि उन्होंने कितना काम किया है सह कलाकारों के लिए, क्या डोनेशन किया है. विक्रम काकांना खरं तर आपण सगळेच मिस करतो आणि विक्रम काकांबद्दल बोलावं तेवढं कमी आहे. अर्थात ही वॉज वन ऑफ द फायनेस्ट ऍक्टर्स दॅट आय हॅव सीन. Extremely sweet human being that I've got the opportunity to work with only once. Karan tar mi agdi navin navin hoto ani ek serial hoti Deepasthambha navachi jya kaka hote ani jyat ami pan sagle hoto ani maza karan tyanchyabar scene navta pan mala yaj goshticha khup chhan vatayacha ki Vikram kaka pan tyachyamadhye tya serial madhye mi pan aahe ani I used to keep waiting ki tyanchyabar kadhi scene yeil. Unfortunately te kadhi zala nahi. पण काम केलं नसलं तरी त्यांच्याकडनं शिकण्यासारख्या खूप गोष्टी आहेत. मोस्ट इम्पॉर्टंट जे गोष्ट त्यांच्याकडनं शिकलो मी आणि मला वाटतं माझ्या जनरेशनचे बरेच ॲक्टर्स, ते म्हणजे बिटवीन द लाईन्स आणि पॉझेस जे ते वर्क करायचे. त्यांचे पॉझेस तर खूप फेमस असायचे की फेमस विक्रम काकांचा पॉज, पण पॉजमध्ये इतकं काही ते बोलून जायचे आणि बिटवीन द लाईन्स जे त्यांचं जे ज्या पद्धतीने एक्सप्रेस करायचे, इमोट करायचे, आय थिंक वन ऑफ द बेस्ट थिंग्स दॅट आय हॅव एवर लर्न्ड फ्रॉम विक्रम काका. आणि ऑफकोर्स वी ट्राय टू कॉपी हिम त्या सेन्समध्ये, पण अर्थात त्यांच्यासारखे तेच होते आणि त्यांच्यासारखं दुसरं कोणी करू शकत नाही असं मला वाटतं. अप्रतिम सहकलाकार, एक प्रिय मित्र, विक्रम के जाने से कला जगत का बहुत बड़ा नुकसान हुआ है, बहुत सारे लोगों का पर्सनल लॉस भी हुआ है. मैं उनमें से एक हूं. मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि वो विक्रम की आत्मा को सदगति दे. ओम शांति. टू मिस्टर विक्रम गोकुल्स फैमिली एंड सिंटा. द इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ एक्टर्स FIA, representing performers' unions, guilds and professional associations in more than 85 countries around the world, mourns the passing of National Film Award winner Vikram Gokhale, president of the Cine and TV Artists Association, CINTA, and one of Bollywood's greatest actors of all time. Coming from a family with a strong foothold in the Indian film industry, Vikram was an incredibly talented actor, celebrated and respected in his country and abroad for hundreds of roles in Marathi theater as well as Hindi films and television. A hard worker and perfectionist, he honed his talent to the finest of crafts, delivering stunning performances that will remain in the memory of all for times to come. Vikram was also a convinced social activist and a selfless human being, spending much of his own time and resources to help people in need and fellow performers. He was and will continue to be a role model for us all. Under his visionary leadership, CINTA has grown to become a truly inclusive and representative union,
working tirelessly to improve terms and conditions for all artists in India and open to the world. On behalf of our global membership, we extend our heartfelt sympathies to his close family and to our fellow performer members of Sinta. In solidarity, Dominic Luquier, General Secretary. Namaskar. मेरा नाम है संजय भाटिया, मैं सिंटा का सीनियर जॉइंट सेक्रेटरी हूँ. विक्रम जी के साथ सिंटा में तो पिछले 5-7 सालों से काम कर रहे थे, लेकिन इससे भी पहले when I used to be an EP, an executive producer of एक महलो सपनों का एंड अल्पविराम, तब भी विक्रम जी के साथ मैंने एज एन प्रोडक्शन पर्सन काम किया था. और उसके बाद मैंने खुद जब सीरियल प्रोड्यूस की थी, तब विक्रम जी मेरे सीरियल में लीड कर रहे थे. तो वैसे विक्रम जी के साथ बहुत पुराना नाता रहा है. एंड सिंटा में उनका योगदान अतुलनीय है, यानी उन्होंने जितना योगदान दिया है शायद ही कोई दे पाए. उनकी और उनकी वजह से सिंटा को आज जो रिकग्निशन मिला है, सिंटा आज जिस स्तर पे पहुंची है, वो विक्रम जी की बदौलत है. और विक्रम जी का उन्होंने खुद की एक एकड़ ज़मीन सिंटा के लिए दी है, जहाँ पे वे चाहते थे कि सिंटा ऐसे वृद्ध कलाकारों के लिए एक वृद्धाश्रम बनाए और एक एक्टिविटी सेंटर बनाए, जो हम डेफिनेटली पूरा करेंगे. हमारी पूरी सिंटा की ओर से मैं विक्रम जी को श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ. धन्यवाद. विक्रम जी बहुत बड़े कलाकार थे, बहुत अच्छे इंसान, इतने अच्छे इंसान थे. उनके बारे में अभी इस फंक्शन में जितने लोगों ने भी कहा, अपने अपने एक्सपीरियंस शेयर किए, उन्होंने इतनी अच्छी अच्छी बातें बताई. और हमारी खुशनसीबी सौभाग्य ये कि उनके साथ हम काम किए, फिल्मों में काम किए, उनके प्लेस देखे मैंने, उनके पिताश्री से भी मैं मिलना हुआ मेरा, और उनके बहुत करीब रहा हूँ मैं. हम लोग साथ में एसोसिएशन में बहुत काम किए. और उनके बारे में जितना कहा जाए, जितना अच्छा कहा जाए, वो कम है, क्योंकि ऐसे लोग नहीं हैं इस इंडस्ट्री में, इस दुनिया में भी नहीं, और इंडस्ट्री में भी बहुत कम लोग हैं. गिने चुने लोग हैं जो दूसरों के बारे में सोचते हैं, औरों के बारे में सोचते हैं. इन्होंने हमेशा औरों के लिए सोचा है, इंडस्ट्री के दूसरे कलाकारों की किस तरह मदद की जाए, और कोई तकलीफ़ में हो तो उसको अपने हिसाब से, जिन जिनको वो जानते थे, और उनके लिए समय निकाल कर जाके मिलना, उनसे बातें करना, और फिर दूसरे आर्टिस्टों को एनकरेज करना, है ना. आज सभी लोग उनकी तारीफ़ करते हैं, उनके साथ जो काम करने वाले थे, जूनियर आर्टिस्ट थे, उनसे छोटे, उनका हौसला कैसे बढ़ाते थे वो, ऐसे बहुत सारे गुण उनके, बहुत सारी अच्छी अच्छी बातें उनमें थी, और वो उसके बारे में सब ने अच्छा कहा. ऐसे बहुत कम लोग होते हैं उनमें से, हमारे विक्रम भोगले साहब जी थे. बस उनकी आत्मा की शांति के लिए हम प्रार्थना कर सकते हैं. गॉड ब्लेस. बहुत दुखद समाचार विक्रम गोखले साहब. एक एक करके हमारे सीनियर आर्टिस्ट, जिनसे बहुत कुछ सीखने को मिलता है, जिनके डिसिप्लिन की बातें, जिनकी मोहब्बत की बातें, क्या बताएं. गर्म दिल शख्सियत, बहुत ही ऑर्गेनाइज, बहुत ही रॉयल लगने वाले मुझे हमेशा लगते थे. उनके साथ अपॉर्चुनिटी नहीं मिली मुझे काम करने का, लेकिन उनके पिताश्री चंद्रकांत गोखले जी के साथ मैंने काम किया था. एक फिल्म की थी जिसमें मौका मिला कि उनके साथ एक सीन में तो हम लोग साथ में नहीं थे, लेकिन मैं भी सेट पे था और वो शूट कर रहे थे, और मैंने उनको शूट करते देखा. और कमाल की बात है कि विक्रम सर के साथ काम नहीं किया, लाइक आई सेड, लेकिन मैं बहुत उनकी हमेशा इज्जत करता था, उनकी पर्सनैलिटी की इज्जत करता था, उनके नेचर की इज्जत करता हूँ हमेशा. और हमारे सिंटा के प्रेसिडेंट रहे वो, और उसके लिए और भी हम लोग कनेक्टेड थे कि भाई वो हमारे प्रेसिडेंट है. सो ही वॉज़ अ रियली फाइन मैन, अ फाइन एक्टर, अ वेरी फाइन एक्टर, एंड अ लवली ह्यूमन बीइंग टू बी अ फ्रेंड ऑफ. बहुत बहुत फीलिंग सैड, फीलिंग रियली सैड, वी आर लूजिंग आवर जेम्स वन बाय वन. I'm really honored and, you know, thankful to Sinta for remembering Vikram Gokhale ji.
on his absence in this universe, and I really respect him from the bottom of my heart, and I wanted him to, you know, speak about my father, the late character actor Kanhaiya Lal ji, for his documentary film. And I had spoken to him some time back, but unfortunately he was not well. Unki tabiyat theek nahi thi, to wo shayad dena bhi chahte the, aur main unka bahut aadar samman se lena bhi chahti thi, lekin ye possible nahi ho paya. Main yahi Sinta ko aur sare members ko sabko mubarakbad dena chahti hu ki unhone itna acha कार्यक्रम का आयोजन किया है और हमको सबको सम्मिलित किया है ताकि हम उनको श्रद्धांजलि दे सकें. मे गॉड ब्लेस हिज सोल ऑलवेज. गॉड ब्लेस हिम. सिंटा की एग्जीक्यूटिव कमेटी का मेंबर हूँ और करीब पिछले 6-7 साल से काका के साथ जुड़ा हुआ. मैंने कभी उनके साथ काम तो नहीं किया, लेकिन उनको एज ए ह्यूमन बीन मैंने जानने की बहुत कोशिश की. अभी करीब 4 महीने पहले वो हमारे ऑफिस आए थे मीटिंग अटेंड करने, और वो अकेले थे, गाड़ी उनके पास नहीं थी. तो नॉर्मली हम टैक्सी करवा देते और उनको विले पार्ले छोड़ दिया करते हैं, ये एक नॉर्मल प्रैक्टिस थी. उस दिन मैंने कहा काका मैं आपको छोड़ देता हूँ, तो मैंने अपनी गाड़ी निकाली और उनको बिठाया. मैंने उनसे एक ही चर्चा की, मैंने कहा मैं राजस्थान का हूँ और राजस्थान का थिएटर हमारा बहुत मतलब बहुत लीन पीरियड में चल रहा है, नाटक बहुत प्रोग्रेस नहीं कर पा रहा है. तो आप मुझे बताइए कि ऐसा क्या हो सकता है कि हमारा जो है नाटक थोड़ा आगे बढ़े, थोड़ा कुछ और उसमें डायमेंशन आए. तो उन्होंने मुझे एक बड़ी अच्छी बात कही जो मुझे लगता है सभी को याद रखनी चाहिए. उन्होंने कहा रवि सबसे पहली चीज़ होनी चाहिए अपनी भाषा से आप प्रेम करो, अपनी भाषा को बोलने में कभी शर्म नहीं करो. उन्होंने कहा कि हम मराठी भाषा आज इतनी ज़्यादा प्रचलित इसलिए है कि हम सब अपनी भाषा को बहुत प्यार करते हैं और हम ये हमेशा कोशिश करते हैं कि हमारी भाषा हमेशा आगे रहे. और अभी मैं बाहर खड़ा होकर किसी के साथ चाय पी रहा था, वो उनके साथ ही है काका के, तो वो कह रहे थे कि उनके जो पिता थे उनकी भी देने की प्रवृत्ति थी. उनके पास खुद के पास कुछ नहीं था एक वक्त था, लेकिन हमेशा उनका हाथ ऐसे ही रहता था. और जब उनके पास वो जब ठीक हो गए, उनकी आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी हो गई, उनके पास पैसा हो गया, फिर भी उनकी मतलब आदत देने की थी, कभी ऐसे मांगने का उनका नहीं हुआ. और यही विक्रम जी का भी था, वो हमेशा देते रहे. मतलब जाते जाते थिएटर को 2 एकड़ ज़मीन देकर गए हैं, ये कोई बिड़ला ही कर सकता है. इस तरह की एग्जांपल बहुत कम मिलती है. मैं उनको नमन करता हूँ, श्रद्धांजलि देता हूँ, और उनके जैसे बिड़ले मिलना बड़ा मुश्किल है. थैंक यू. मुझे सबसे बड़ा दुख इस बात का है कि मैं कभी उनका सह कलाकार नहीं हो पाया, और जिसका अफसोस मुझे हमेशा रहेगा. लेकिन मुझे खुशी इस बात की है कि वो हमारे साथ सिंटा में थे. ही वॉज आवर प्रेसिडेंट एंड गाइड, सच ए सॉफ्ट स्पोकन फोकस पर्सन, जो कि एक प्रेसिडेंट को होना चाहिए. हम कलाकारों की ज़िंदगी इतनी आसान नहीं है जितनी लोगों को लगती. जब आप जो कलाकार नीचे हैं, जिनको वो ऊंचाई नहीं मिल पाई, या लेकिन उनके बारे में सोचना विक्रम जी के बस की बात थी, और वो बहुत अच्छी तरह सोचा करते थे उसके बारे में. विक्रम जी के बारे में बहुत कुछ कहा जा चुका है और बहुत से लोगों ने अपने अपने पर्सनल एक्सपीरियंस दिए. मैं सिर्फ उनके साथ एक कॉन्फ्रेंस रूम में बैठा था, और अक्सर जहां हम लोगों की एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग होती थी, लेकिन मैं हमेशा उनकी पर्सनैलिटी, उनकी
उनकी बोलचाल, उनकी बातचीत, उसमें वो ठहराव से बहुत ही प्रभावित था। मैं इतना कहूँगा कि यस, मैं मुझे दुख इस बात का है कि मैं कभी उनके साथ एक को एक्टर की तरह कभी काम नहीं कर पाया, लेकिन वो महान कलाकार तो थे ही, इसलिए मेरी उनको श्रद्धांजलि, हाथ जोड़ के ओम शांति। इट हैज बीन माय प्रिविलेज टू हैव नोन सच एन अकम्प्लिश्ड एक्टर एंड अ वेरी सेंसिटिव पर्सन जो विक्रम जी थे। ये मेरा सौभाग्य रहा है कि मैंने उनके साथ काम किया, उनको थोड़ा बहुत जाना। हमने कुछ वर्षों तक साथ में काम किया, उसमें अकबर बीरबल एक सीरियल था जहाँ हमने लगातार साथ में काम किया और हम लोग एक दूसरे के साथ जुड़ गए और बहुत मज़ा आता था उनसे बातें करने का, उनसे उनकी बातों से कुछ सीखने का और उनको परफॉर्म करते हुए देखने का बहुत मज़ा आता था। और साथ साथ हम घुल मिल गए थे, उनको संगीत का भी शौक़ था, वो गुनगुनाते थे, चाहते थे कि दूसरे भी साथ में गाएं और सीखें। और जिस तरीके से, जिस डिसिप्लिन के साथ वो काम करते थे, वो उससे वो एक देखने का एक ट्रीट था और उससे कुछ सीखने को भी मिलता था। इट हैज़ बीन माय प्रिविलेज टू हैव नोन हिम। और इतना बड़ा स्ट्रेचर होने के बावजूद वो बहुत ही अनअज्यूमिंग आदमी थे, बहुत ही अनअज्यूमिंग आदमी थे और बड़ी जिंदादिली के साथ सबसे मिलते थे, तो वो बहुत एक बहुत बड़ी बात है। उनका फिलैंथ्रोपी का काम शायद उसी वक्त से शुरू हो गया था जो आज जाकर इन्होंने इतना सारा काम किया है समाज के लिए कर रहे हैं, किया है उन्होंने, कुछ डोनेशन किया है, वो हम सब जानते हैं। बस भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। एंड इट इज़ माय ऑनर हैविंग नोन। नमस्कार, विक्रम गोखले जी, जैसा कि हमारे देश के सारे दर्शक थिएटर के थिएटर से जुड़े हुए लोग और विक्रम गोखले की जो मौजूदगी थी, चाहे वो रंगमंच हो चाहे वो सिनेमा का पर्दा हो, उनकी एक अलग ही शख्सियत थी और उनकी जो प्रेजेंस थी, उनकी जो उपस्थिति थी पर्दे पर या स्टेज पर, वो एक अलग ही छाप छोड़ जाती थी। आज यहाँ हम उनको श्रद्धांजलि देने के लिए इकट्ठे हुए हैं। वो हमारी सिने आर्टिस्ट वेलफेयर एसोसिएशन और सिने सिंटा जो हमारी एसोसिएशन है आर्टिस्ट की, उसके प्रेसिडेंट थे और वो पूरा प्रयास कर रहे थे कि किसी भी तरह हमारी जो एसोसिएशन है वो दिन पर दिन और मजबूत हो, सह कलाकारों के लिए, साथी कलाकारों के लिए क्या कुछ किया जा सकता है, इस दिशा में वो काम करना चाह रहे थे, जिसमें उनके अंडर काम करने वाली हमारी एसोसिएशन की जो सिंटा के एग्जीक्यूटिव कमेटी मेंबर थे काम कर रहे थे। अब उस काम को उनकी उनसे प्रेरणा प्राप्त करके उस काम को सब आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे और मैं ईश्वर से उनकी आत्मा की शांति के लिए प्रार्थना करता हूँ और मेरी उनको श्रद्धांजलि। सर, आपका कोई ऐसा विक्रम सर के साथ जो मूवमेंट है कुछ शेयर करना चाहेंगे हमारे साथ? विक्रम जी के साथ मैंने बहुत ज़्यादा काम तो नहीं किया, लेकिन मैं एक शुरुआती दिनों में मेरे उनके भी शायद वो शुरू के दिन थे सिनेमा के हिसाब से, एक छोटी सी शॉर्ट फिल्म थी जिसमें हमने काम किया था, दोनों ने साथ में काम किया था और वो मेरा पहला उनके साथ एक्सपीरियंस था। लेकिन तब तक मैं उनके स्टेज प्ले देख चुका था मराठी प्ले, क्योंकि मैं खुद भी थिएटर से जुड़ा हुआ हूँ और मराठी थिएटर के लिए मेरी एक बड़ी, एक जिसे कहना है, मेरी हमेशा दिलचस्पी रही है, क्योंकि मराठी थिएटर में हमेशा एक थिएटर उनके एक परंपरा कह लीजिए, उनका एक संस्कार है हमारे मराठी थिएटर में, जो कि बहुत ही मतलब प्रेरणादायक है और वो मराठी थिएटर बिलोंग करते थे, तो उनके नाटक में देख चुका था, लेकिन पहली बार काम करने का मौका मिला था। वो भी नया नया काम कर रहे थे, मैं भी नया नया था और लेकिन क्या हुआ कि जैसे होता है किसी कलाकार के साथ आप जब पहले मिलते हैं और काम करते हैं तो ऐसा लगता ही नहीं कि इन आदमी से हम कभी पहले मिले ही नहीं, इतनी आसानी से हम एक दूसरे में रंग गए कि पूछिए मत। उसके बाद फिर थोड़ा बहुत काम इधर उधर करते रहे और उसके बाद एक फिल्म थी अग्निपथ जिसमें मैंने उनके साथ काम किया था, उसमें भी काम करने का बहुत मज़ा आया, बहुत बेहतरीन सीन थे उनके साथ मेरे, कुछ सीन्स जो हमारे बहुत अच्छे सीन्स हुए थे, जो दुर्भाग्य से
जब फिल्म रिलीज हुई तो उस फिल्म में वो नहीं थी सीन्स, तो मैंने उनसे कहा भी कि विक्रम ये जो हमारे सीन्स थे इतने बेहतरीन सीन्स थे और वो तो उसमें है ही नहीं फिल्म में, अब क्या करें। तो कहने लगे छोड़ो भाई, ये फिल्म है, टेक्निकल मीडियम है, इसमें कोई चीज़ नहीं जमती है तो उसको निकाला जा सकता है, हम तो थिएटर के लोग हैं, जहाँ सीन तो कट ही नहीं सकता, एक दो में शो शुरू होता है और ख़त्म होता है, और दो ढाई घंटे का प्ले जो होता है वो एक वन शॉट होता है। तो इस तरह की बातें उनके साथ होती रहती थी, बड़ा आनंद आता था और हर मुलाकात उनके साथ इतनी बेहतरीन, इतनी प्यार भरी होती थी कि वो हमेशा याद रहे। विक्रम जी नहीं है कि मैं सोचूंगा भी नहीं, ही इज देयर, ही इज स्टिल देयर, विक्रम जी हैं, विक्रम जी कहीं गए नहीं, विक्रम जी इधर ही हैं, विक्रम जी कहीं नहीं। To share something about your memory of Vikram sir. He and me shared the same birthday. He played my father in three films, two serials. He was my president. I have seen his work on theater. Big fan. Always remain a big fan. Yeah. मेरी उनसे बहुत लड़ाई भी होती थी क्योंकि मैं जनरल सेक्रेटरी था सिंटा का एंड वो प्रेसिडेंट थे, बहुत लड़ाई होती थी। यू शुड लव मी, आई स्टिल लव हिम, ही इज नॉट डेड फॉर मी। आप लोगों को लगता है अगर उनकी मौत हो गई है तो वो आप लोगों की गलतफहमी है, ही इज स्टिल अलाइव फॉर मी, ही इज नॉट डेड। आने के काफ़ी साल पहले मैंने उनके साथ एक एपिसोडिक सीरियल किया था, उसके बाद एक्टिंग तो उनके साथ नहीं कर पाया मैं, मेरा दुर्भाग्य था ये। लेकिन पिछले 5 वर्षों से जब से वो हमारे सिंटा के प्रेजिडेंट रहे हैं और उसी सिंटा में मैं सिंटा का ट्रेजरर हूँ, तो मेरे और विक्रम जी का बहुत साथ रहा, उनसे बहुत कुछ सीखने को मिला हमें। और विक्रम जी जब भी हमारे सिंटा के ऑफिस में आते थे, जिस ढंग से वो बात करते थे, कुछ भी कहते थे, वो लगता था कि यार इसे लो, ये कैसे किस कितने प्यार से कितने अच्छे से ये बात करते हैं। इवन उनकी बातों में मुझे लगता था कि नहीं, इनसे हमें जो सीखने को मिल रहा है वो हमारी एक्टिंग में काम आएगा। तो अपने आप में एक इंस्टीट्यूशन थे। सही माने में मैंने पिछले 5 सालों में सिंटा में रहते हुए मैंने विक्रम जी से बहुत कुछ सीखा, उन्होंने बहुत कुछ सिखाया कि बेटा इसको ऐसे नहीं ऐसे करते हैं। हमारी कई समस्याएं कई मसले होते थे, आपस में बैठ के हम लोग डिस्कस करते थे। कोविड के टाइम पे बहुत सी बातें हुई जो हम लोगों ने आपस में डिस्कस हुई थी, वो पुणे में होते थे, मैं बॉम्बे में होता था, चेक पे उनके भी साइन चाहिए, चेक पे मेरे भी साइन चाहिए, कैसे हम लोग भागा भागी करते थे, कैसे किसी को भेजते थे कि वहाँ से चेक साइन कराएं ताकि हम फंड रिलीज कर सकें। इस तरह की बहुत सी बातें थी जो विक्रम जी के साथ शेयर हुई और उनका साथ बहुत अच्छा रहा। मैं बस दिल से यही कहूँगा भगवान से कि उनकी आत्मा को शांति दें। थैंक यू। विक्रम जी, आई एम अश्विन ठक्कर, एक्स सेक्रेटरी राजेश खन्ना। विक्रम गोखले जी मेरे बहुत करीब के दोस्त थे और इतने अच्छे आदमी थे, आज तक मैंने इससे जैसे एक्टर मैंने कभी देखे नहीं। और हमारी मुलाकात बहुत साल पहले भी हुई थी, हम लोग काफ़ी टाइम मिलते रहते थे और विक्रम जी इतने दिल के बड़े थे कि पूछो मत। और हमने आज तक हम भूले नहीं है कि हमारे साथ भी एक पिक्चर की बात हो रही थी तो उन्होंने बोला कि मैं कन्विंस पे आपके साथ काम करने के लिए तैयार हूँ, आप खाली मेरे एक आदमी को संभाल लेना। मैंने बोला ठीक है, तो ये बात अधूरी रह गई और फिर बाद में ये सब अचानक हो गया सब। बाकी मैं इसके ज़्यादा विक्रम जी को हमारे दिल में है और आज भी लोगों के दिल में रहेंगे और हम इसको जिंदा देखना चाहते हैं, इससे ज़्यादा मैं कुछ कह नहीं सकता। स्टार्ट करें। आप सबका नमस्कार। आज यहाँ विक्रम गोखले जी को श्रद्धांजलि देने आए हैं। विक्रम गोखले जी एक बहुत कमाल के केवल कलाकार ही नहीं लेकिन एक बहुत ही बढ़िया इंसान थे और मेरा सौभाग्य था कि मैंने उनके साथ अभी 2019 में एक फिल्म की थी मिशन मंगल, वेर आई गॉट टू बी एसोसिएटेड विद हिम वेरी क्लोजली। ही वाज अ वंडरफुल ह्यूमन बीइंग, वेरी चार्मिंग, वेरी हेल्पफुल एंड अ प्लेजर टू बी विद।
And I'd like to take this opportunity to, on behalf of the film industry and all his colleagues, to extend our deepest condolences to his family. And not only is it a loss for the film industry, it is a huge loss for the nation that this very remarkable human being and this remarkable actor is no longer amongst us. But his legacy will live on forever. And I'm honored. मेरा सौभाग्य है कि आप लोगों ने मुझे ये मौका दिया और श्रद्धांजलि देने के लिए आप सबका बहुत बहुत नमस्कार. ओम शांति. विक्रम एंड मायसेल्फ वी डिडंट डू लॉट ऑफ वर्क टुगेदर बट डिड वन प्ले टुगेदर इन मराठी एंड fortunately during 73 there was a railway strike and our play was going strong and Vikram was staying with me for 3 months and that makes anybody to come more closer when you are staying together and that time we three of us were staying and विक्रम वॉज अवर क्या बोलते हैं कुक एंड ही यूज टू कुक फॉर अस थ्री ऑफ अस एंड वी हैड लॉट ऑफ फन टुगेदर आफ्टर डूइंग प्ले और गोइंग टू प्ले एंड ऑल बट समाउ 73 ही वॉज वेरी इनसिक्योर दैट टाइम एंड समाउ worried about what's going to happen about his future and all. I said, come off it. You're not going to lose anything. You're chalna nahi hai, daudna hai, bhagna nahi hai, udna hai. Ek baras ke baad mein tum yahan nahi rahoge, tum udte hi rahoge aur ek makam par pahunchoge. Woh bola, do din mujhe do, baad mein baat karte. Do din ke baad मैंने से पूछा सुरेश आर यू रियली कॉन्फिडेंट अबाउट ऑन मी आई सेड यस बस इतना ही क्योंकि मैंने उसको ऑफर दिया था मैं तेरे को हर महीने इतने इतने पैसे दूंगा वो ऐसे टांग खींचने के लिए आई जस्ट वांटेड टू रेज हिज कॉन्फिडेंस इन हिमसेल्फ एंड आफ्टरवर्ड्स आई डिडंट डू मच इन थिएटर और फिल्म्स But we still were meeting very regularly or whenever he phoned, I have to rush to him and he used to rush to me. And unfortunately for 2-3 years he was not keeping well, I was in touch with him. Hum sab chahte hain usko achhi ye rahe aur om shanti. Thank you sir. पहली बात तो आज हम यहाँ हैं सब विक्रम सर के लिए ये बहुत अनबिलीवेबल लगता है ऐसा लगता ही नहीं कि विक्रम सर यहाँ है नहीं ऐसे एक्चुअली लगता है कहीं है वो आजू बाजू में अभी भी मैं मैसेज करूँगी मुझे रिप्लाई आ जाएगा अभी भी मैं अगर फ़ोन करूँगी या वीडियो कॉल करूँगी तो मुझे वापस कॉल आ जाएगा ऐसे एक्चुअली फीलिंग ही नहीं हो रही है या रियलाइजेशन ही नहीं हो रही है कि विक्रम सर अराउंड नहीं है मैं बहुत लकी हूँ या डेस्टिन्ड हूँ कि मुझे मैंने उनके साथ उनका एक लास्ट प्रोजेक्ट साथ में किया था उनकी एक फिल्म जो हम दोनों ने जिसमें एक्ट किया सो आई वाज मैं बहुत सौभाग्यशाली हूँ कि मुझे उनके साथ काम करने को मिला बिसाइड्स दैट मुझे लगता है कि इस लेवल के एक्टर जो वो थे जो लेजेंड थे हर कोई जो उनके साथ काम कर चुका है कहीं ना कहीं टच्ड हुआ है इमोशनली कनेक्ट हुआ है उनके साथ बिकॉज वो एक इंसान ही अलग थे एक्टर्स अगर आप हो ही नहीं सकते अगर आप इमोशनली अपने आप से कनेक्टेड नहीं हो और वो इंसान वाकई इमोशनली कनेक्टेड थे और मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा है बीमार थे बहुत तकलीफ में भी थे फिजिकली बट माइंड बहुत एक्टिव था बहुत शार्प थे स्क्रिप्ट में हर बार बहुत अच्छी तरह से अपने पॉजेस ओ माई गॉड आई कांट टेल यू ही वॉज एन इंस्टीट्यूशन एंड आई एम वेरी लकी टू हैव वर्क्ड विद हिम I know he's all around. He's just there. He cannot leave so early. But strength to the family and Om Shanti. Namaskar. Mera naam Deepak Parashar hai.
ये जो समाचार मिला है मुझे विक्रम गोखले जी का, बहुत ज़्यादा दुखदाय है. आई एम वेरी वेरी अपसेट दैट वी लॉस्ट सच अ ग्रेट टैलेंटेड एक्टर. वो हमारे प्रेसिडेंट थे. लाइफ गोज ऑन, नाउ न्यू प्रेसिडेंट विल कम, बट दिस इज व्हाट लाइफ इज ऑल अबाउट, कमिंग एंड गोइंग. आई हैव ऑलवेज अप्रिशिएटेड विक्रम साहब का काम. बहुत बढ़िया कलाकार थे. नेशनल अवार्ड भी उन्हें दिया गया था. आज इस सभा में आकर खुशी ये महसूस हुई कि उनके बारे में बहुत कुछ जान पाया है, और दुख तो है ही बिकॉज ही लॉस्ट हिम. तो मेरी श्रद्धांजलि विक्रम गोखले जी को और उनके परिवार को. नमस्कार. नमस्कार. विक्रम गोखले सर हमारे लिए एक एक्टिंग इंस्टीट्यूशन, एक एक्टिंग एकेडमी है. मैं सीनियर पत्रकार हूँ, पिछले 35 साल से ऊपर मैं फिल्म पत्रकारिता में हूँ, और मुझे बहुत सारे अवार्ड्स मिले हैं. दादा साहेब फाल्के एकेडमी, अमिताभ बच्चन से गोल्ड मेडल मिला है. शुरू में मेरे करियर में विक्रम गोखले सर से मेरी मुलाकात हुई, तो हम काफ़ी देर तक बातें करते रहे और टच में रहे. उनकी सबसे बड़ी बात थी कि ही वॉज़ वेरी डाउन टू अर्थ. उनकी सरलता जो थी वो मतलब मिसाल देने लायक है. अच्छा, सबसे बड़ी बात उन्होंने मुझे बताई, मैंने उनको जब पूछा कि एक्टिंग जो है वो रियल एक्टिंग की सारांश क्या है, तो उन्होंने बहुत अच्छी बात बताई मुझे कि डायलॉग डिलीवरी करके सारे एक्टर्स अपना शॉट देते हैं, लेकिन बिना डायलॉग के, पॉज देके, एक्सप्रेशन देके, अपने आँखों के ज़रिए जो बात करता है उसको रियल एक्टिंग माना जाता है. डायलॉग से हम अपना जो है जो कहना चाहते हैं वो आसानी से कह पाते, लेकिन विदाउट डायलॉग्स कुछ आपको जो कहना है वो अगर आप लोगों तक, ऑडियंस तक पहुंचा सकते हैं, ये एक्टिंग की, एक्टिंग का जो ये इम्तिहान है. और उनसे मैंने बहुत कुछ सीखा, क्योंकि हम लोग काफ़ी बात करते थे, उनको उनकी जानकारी बहुत अच्छी थी, एंड एक बहुत ही हमारे लिए सबके लिए वो प्रेरणा रह चुके हैं और आज भी है और हमेशा रहेंगे एज एन एक्टिंग इंस्टीट्यूशन एंड एज अ ग्रेट पर्सनालिटी. तो आज हम विक्रम जी को श्रद्धांजलि देते हैं, और ये हमें उम्मीद है कि हमेशा के लिए वो विक्रम गोखले सर एक गाइडिंग स्टार, जैसे ध्रुव नक्षत्र है, हम सब के लिए वो गाइडिंग स्टार बने रहे. थैंक यू वेरी मच.